ये वोल्टास का एसी फिटिंग है, पर यहाँ क्या है साइज़, ये साइज़ में से एसी अंदर नहीं जा पाएगा। तो ये एसी पहले निकालना पड़ेगा वोल्टास का, फिर उसके बाद वो साइड से आउटडोर, ये साइड से निकाल के बाहर रखना है, फिर अंदर डालना है आउटडोर, उसके बाद वो फिटिंग कर देना है टोटल कंप्लीट। उसके बाद ये एसी फिटिंग करना पड़ेगा, पहले नहीं कर सकते, ये निकालना ही पड़ेगा ये आउटडोर, नहीं तो काम नहीं हो पाएगा। क्योंकि यहाँ स्पेस बहुत ज़्यादा कम है, यहाँ इतने स्पेस से एसी नहीं जा पाएगा।